وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم حضرات و خواتین، یہ عقیدہ اور منہج کا درس ہے جو خاص کر داعیوں کے لیے، اہل علم والوں کے لیے جو لوگ اللہ کے دین کو پھیلانا چاہتے ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے بہت بہت مفید درس ہوتا ہے. اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو ہم سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں، اور ان باتوں کے تعلق سے ہم کو علم بھی نہیں ہوتا ہے. جب تک کسی بات کا گہرائی کے ساتھ علم نہ ہو تو صحیح معنی میں علی بصیرہ کی ترجمانی نہیں ہوتی ہے. تو کل کے درس میں ہم نے زندیق کے تعلق سے پڑھا کہ زندیق کسے کہتے ہیں، تو آج ہمارے ساتھ اسی سے جڑے الفاظ ملحد، ملحد کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، تو یہ الحاد سے اس میں فاعل ہے یا لحد سے مشتق ہے، جس کے معنی مائل ہونے اور سیدھے راستے سے ایک جانب ہٹ جانے کے آتے ہیں. اسی لیے بغلی قبر کو بھی لحد کہا جاتا ہے، لحدی قبر کہا جاتا ہے، جو درمیان سے ایک طرف مائل ہوتی ہے. اور شریعت میں لفظ الحاد لغوی معنی سے موافق کئی معنی میں استعمال ہوا ہے، جیسے شرک ہے، تکذیب جھٹلانا ہے، انکار، ظلم و جور، سرکشی، حق سے اعراض اور انحراف وغیرہ، اس کی کئی قسمیں ہیں. مثلا کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا منکر ہے تو وہ ملحد ہے، وہ ملحد ہے. یا تشبیہ، تمثیل، یا لفظی اور معنی تحریف، یا کیفیت بیانی وغیرہ کے ذریعے الحاد کرتا ہے. کئی طرح سے الحاد کی صورتیں ہیں، لیکن یہاں جو ملحد کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ موجودہ دور کے الحاد کے معنی میں استعمال ہوا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے وجود کا انکار، یعنی اللہ تعالیٰ سرے سے ہے ہی نہیں. اس طرح اس کی کوئی بات کہتا ہے تو ملحد ہے. اور یہ کہنا کہ خالق سبحانہ وتعالی کے بغیر یہ سارا سنسار، ساری دنیا بن گئی ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی وجود نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے بغیر یہ ساری دنیا خود سے خود چلتی ہے، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، سورج اپنے سے نکلتا، اپنے سے ڈوبتا ہے، رات میں چاند اپنے سے چمکتا ہے، یہ ساری تبدیلیاں خود ہو رہی ہیں. یا مادہ کے مزاج و طبیعت، اور اس کے یا ایسا کہہ سکتے ہیں کہ مادہ کے مزاج اور طبیعت اور اس کے قوانین کے تقاضے کے مطابق رواں دوا ہے، جیسے چلتا ہے. اسی لیے بسا اوقات الحاد کے لیے زندقہ کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے، علماء نے اس کو اپنی کتابوں میں لکھا ہے. اس کے بعد ہمارے ساتھ ایک سوال کا جواب ہے جو کئی بار ہمارے سامنے آتا ہے، لوگ اس سوال کو الگ الگ پیرائے میں ہم سے کرتے ہیں. تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جو توحید کی دعوت دیتے ہیں، آپ لوگ کبھی معتزلہ کے تعلق سے بات کرتے ہیں تو کبھی زنادقہ کے تعلق سے بات کرتے ہیں، کبھی اشاعرہ کی بات کہتے ہیں تو کبھی خوارج کی بات کہتے ہیں، اور کبھی مرجیہ وغیرہ. یہ سارے فرق جن کے تعلق سے آپ بات کرتے ہیں ان کی باتیں بتاتے ہیں، اور ہمیشہ عقیدے کے مسائل بیان کرتے ہوئے ان کا ذکر کرتے ہیں، لیکن یہ فرقے اب تو موجود نہیں ہیں، یہ سارے فرقے جا چکے ہیں، معتزلہ، مرجیہ، خوارج،
मुलाहिद मुलहिद मुलहिदीन जंदका ये सारे फ़िरक़े दुनिया से अशायरा ये सारे फ़िरक़े जा चुके हैं और उनके जो पैरोकार है वो भी ज़ेर ज़मीन जा चुके हैं, कब्रस्तानों का निशाना बन चुके हैं, वो तो अब है नहीं। तो वो बस क़िस्से पारीना है, क़िस्सा ख़त्म हो गया है। लेकिन आप अभी तक इन चीज़ों का ज़िक्र क्यों करते हैं? इनके ताल्लुक से बड़ी बड़ी किताबें लिखी जाती हैं, इनके तो इस मौजूआत पर पीएचडी के मकाले लिखे जाते हैं और मास्टर एमए के पीएचडी के बड़ी बड़ी डिग्रियां इस पर दी जाती हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो जवाब आम तौर से दिया जाता है और जवाब भी सही है कि सही है, ये फ़िरक़े पहले ज़माने में थे और उनके जो फाउंडर और उनके फॉलो करने वाले सदियों बेशतर दुनिया छोड़ चुके हैं, दुनिया से वो लोग जा चुके हैं। लेकिन जो अफकार, जो आइडियालॉजी, जो नवरियात, जो चीज़ें उन्होंने छोड़ी थी, आज भी वो वायरस की तरह अकायद में, बिगड़े हुए अकायद में मौजूद हैं। उसी से अकीदे बिगड़ते हैं। उनके अकायद अब तक मौजूद हैं, अशखास ख़त्म हो चुके हैं लेकिन अफकार अभी नहीं मरे हैं। जैसे आपने देखा जाद बिन दिरहम, उसने जो फिक्र पैदा किया था उसकी तो मौत हो गई, उसको गवाह कर दिया गया, लेकिन उसके फिक्र को लेकर जहम बिन सफवान उसका शागिर्द उठा। उनसे मुतासिर होने वाले फॉलोअर्स अब भी मौजूद हैं, अभी भी मौजूद हैं। कितने लोग हैं इनकार हदीस करते हैं और दीदार इलाही के कायल नहीं हैं, ये तो मुतज़िला के अकायद हैं। हाँ, और तो इनके जो अफकार और नजरियात हैं नस्ल दर नस्ल एक के बाद एक मुतासिर हो रहे हैं और उसको फैलाने वाले भी मौजूद हैं, उसको फैलाने वाले भी मौजूद हैं। तो जैसे हम देखते हैं कि मुतज़िला का अकीदा आज भी मौजूद है, मुतज़िला का अकीदा आज भी मौजूद है और इस्लाम कहलाने वाले बहुत सारे लोगों के दरमियान यह अकीदा फैल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि शियों के तमाम फ़िरक़े, मतलब शिया के जितने फ़िरक़े हैं, यहाँ तक कि ज़ैदिया भी एतज़ाल के अकीदे पर कायम है। ज़ैदिया जो शियों का फ़िरक़ा है वो मुतज़िला के उस अकीदे पर कायम है। इसी तरह अबुल हसन अल अशारी, उनका फ़िरक़ा फ़िरक़ा अशारिया, वो तो तायब हो गए, उन्होंने तौबा कर लिया, लेकिन उसकी उनके जो पैरोकार हैं उन्होंने उसकी बागडोर संभाल ली और वो फ़िरक़ा पनपता गया। तो आज भी एक मुसलमानों की मेजॉरिटी यानी मुसलमानों की जमहूर मुसलमानों के दरमियान मजमूई तौर पर मौजूद है वो अशायरा का अकीदा मौजूद है। इसी तरह मुर्जिया इर्जा का जो अकीदा है ये भी हनफियों के यहाँ मौजूद है, जिनका कियाद ये है कि ईमान सिर्फ दिल की तस्दीक और जबानी इकरार का नाम है, अमल को इसमें उन्होंने दाखिल नहीं किया। हाँ, उनके यहाँ ईमान के आमाल, इंसान के जो आमाल होते हैं वो ईमान के मुसम्मा में दाखिल नहीं है, बस आदमी दिल में तस्दीक कर ले और जबान से इकरार कर ले तो बस है, अमल से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि ये गलत है, हम कहते हैं ईमान की तारीफ ही है तस्दीक बिल जनान व इकरार बिल लिसान व अमल बिल अरकान। तो इसीलिए कहते हैं अगरचे के इर्जा की एक किस्म अहले कलाम के यहाँ पाए जाने वाले इर्जा से हल्की और मामूली है, अगर से कोई ज़माना अहले सुन्ना वल जमा के मुखालिफ अकायद और मज़ाहिब और नज़रियात से खाली नहीं रहा, हर ज़माने में अहले सुन्ना वल जमा का जो सही अकीदा है उसकी मुखालफत करने वाले मौजूद रहे हैं, लेकिन हर ज़माने में ऐसे लोग रहे जो सही अहले सुन्ना वल जमा के अकीदे को फैलाने वाले रहे। अकीदे में जो भी बिगाड़ आया, जिस तरह के गलत नजरियात आए, गलत अफकार आए, उसको उन्होंने दूर किया।
तो जब बात हमारे साथ मुर्जिया की बात है, मुर्जिया जैसे आपने समझा कि वो लोग करते क्या हैं, अहले सुन्ना वल जमा का जो अकीदा है कि ईमान तीन चीजों का नाम है, दिल की तस्दीक, जबान से इकरार, आमाल, आमाल बिल जवारह, हाथ पैर से आमाल। मुर्जिया क्या करते हैं, आमाल को उससे निकाल देते हैं, बस दो ही चीजें रखते हैं, तस्दीक बिल जनान व इकरार बिल लिसान। तो ईमान के उस इससे अमल को खारिज करते हैं, कहते हैं कि ईमान सिर्फ दिल की तस्दीक या दिल की तस्दीक और जबान के इकरार का नाम है, और आमाल बस वह सिर्फ ईमान की तकमीली शर्त है, लेकिन ईमान का वह हिस्सा नहीं है जैसे वो लोग कहते हैं। इसी वजह से जो अपने दिल से तस्दीक और जबान से इकरार कर ले, उनके हाँ वो मुकम्मल ईमान वाला है, चाहे वो वाजिबात को छोड़ दे, नमाज ना पढ़े, रोजा ना रखे, जकात ना दे और हराम कामों का इर्तिकाब करता रहे, लेकिन वो भी जन्नत में दाखिले का मुस्तहक है, गरसे के सरे से वो कोई अमल ही ना करे। ये मुर्जिया का अकीदा है। तो जाहिर है इसमें कोई शक नहीं है कि ये बात बातिल है, गलत है और खुली गुमराही है, जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सलफ से लेकर खलफ तक के जितने अहले सुन्ना वल जमा के उलमा हैं, उनके जो मनहज है उनके उसूल के मुखालिफ है। और इससे अगर इस तरह की तारीफ अगर हम करें, ईमान किसे कहते हैं, ईमान बस दो चीजों का नाम है, दिल की तस्दीक, जबान का इकरार, अगर हम ये कह लें तो शर पसंदों के लिए एक दरवाजा खुल जाता है, फसादियों के लिए एक दरवाजा खुल जाता है। तो इसी तरह कुछ और लोग जो गुस्ता फिरकों के अफकार और ख्यालात को अब तक अपने दामन में सजाए हुए हैं, वो वहदतुल वजूद के कायलीन है। वहदतुल वजूद ये मुल्हिदीन, तो ये लोग इब्न अरबी अत्ताई के फॉलोअर्स, जो गाली सूफी हैं। सूफी दो टाइप के होते हैं, एक सूफी हैं अल्लाह वाले हैं, दुनिया से दामन बचाते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं, कुरान और हदीस के मुताबिक अमल करते हैं, ठीक है, उनसे हमको कोई एतराज नहीं है। लेकिन जो गाली सूफी हैं, तो ऐसे सूफी जो बस हद पार कर दें, ऐसे सूफियों से हमारा इख्तलाफ है। तो जब हम इन फिरकों का जिक्र करते हैं तो हम उन नापैद बोसीदा हड्डियों के बारे में बहस नहीं करते हैं, बल्कि उन फिरकों के बारे में गुफ्तगू करते हैं जो आज भी मुसलमानों के दरमियान मौजूद हैं। जाहिर है खवारिज खत्म हो चुके, लेकिन खवारिज की नस्ल आज भी बाकी है। कितने ऐसे नौजवान हैं जो एक लफ्ज सही नहीं पढ़ सकते, लेकिन वो उलमा पर तनकीद करते हैं, हालांकि उनका जनाजा उलमा ही पढ़ाते हैं। जिंदगी भर अगर कोई आलिम पर तनकीद करता रहे, उलमा को बुरा भला कहता रहे, उसकी जनाजा पढ़ने वाला आलिम क्या नीयत से उसकी जनाजा पढ़ाएगा, क्या उसकी मगफिरत की दुआ करेगा? ये खवारिज की नस्ल है, ये खवारिज की नस्ल है जो उलमा के साथ इस तरह नारवा सलूक करते हैं, बदजबानी करते हैं, न तो उनके इल्म का एहतराम है, न उनकी शख्सियत का एहतराम है। तो जब भी हम इन फिरकों का जिक्र करते हैं तो हम उन फिरकों के ताल्लुक से बात करते हैं जो आज भी मुसलमानों में जिंदा हैं। उन फिरकों का जिक्र करने के ताल्लुक से हम पर नकीर करने वाले वो लोग हैं, बोलते हैं भाई आप मुतज़िला की बात कहते हैं, अशायरा की बात कहते हैं, खवारिज की बात कहते हैं, वो लोग कभी चले गए, आज नहीं है। माशाल्लाह, इतनी अच्छी बात आपसे छोड़ गई। हाँ, तो आज वो लोग नहीं हैं, तो कहते हैं तो वो लोग या तो हकायक से नावाकिफ हैं। इस तरह कहने वाले कि आप लोग मोतजिला की बात करते हैं, खवारिज की बात करते हैं, अशायरा की बात करते हैं, जहमिया और इसी तरह मुर्जिया की बात करते हैं, वो फिरके आज मौजूद नहीं है, क्यों जिक्र करते हैं? तो
तो मतलब ये कि आज के जमाने में जो लोग हैं उनसे वो लोग नावाकिफ हैं। ऐसे लोगों को चाहिए कि इनकार करने से पहले तहकीक कर लें। देखिए तो कुछ मिसालें उन्होंने यहाँ बयान की है जो उन तबाह कुन फिरकों के ख्यालात रखने वाले आज भी या जमाने जदीद तक भी जिंदा थे, उनकी किताबों में सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो एक हवाला इन्होंने पेश किया है सैयद कुतुब, सैयद कुतुब उनकी मशहूर तफसीर है उस तफसीर का एक हवाला उन्होंने ये किया है, कुरान करीम जमीन व आसमान की तरफ ये कायनाती वाहिरा मजहर है। क्या अल्फाज हैं? कुरान करीम जमीन व आसमान की तरफ ये कायनाती वाहिरा मजहर के माने में, तो ये लफ्ज बताता है कि सैयद कुतुब ने क्या कहा, कुरान करीम मखलूक है। हालांकि कुरान करीम क्या नहीं है? मखलूक नहीं है। तो ये कुरान करीम के मखलूक होने का अकीदा है जो जहमिया वगैरह का कौल है। तो जहमिया तो चले गए लेकिन सैयद कुतुब एक जमाने तक रहे, बड़ी बड़ी किताबें लिखी। इसी तरह अपनी किताब वलाल कुरान ही में कुरानी आयात को मौसीकी नगमों के सुर, मौसीकी नगमों के सुर वो ले लीजिए, तो इसमें एक बात बताई गई है कि सैयद कुतुब उन्होंने कुरान मजीद की जो आयात हैं आयात को मौसीकी नगमों के सुर और मौसीकी अंदाज से मुतसिफ करते हैं। सही है क्या? म्यूजिक के जो सुर होते हैं हिंदी में क्या बोला उसको, सारी गामा तो कहा कि वैसे उन्होंने अलियाज़ बिल्ला कुरान को उन्होंने कहा कि वही सुर कुरान में पाए जाते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये तो अल्लाह का कलाम है। मा हुआ बिकौल शायर, ये किसी शायर की बात नहीं है। तो बतौर मिसाल उन्होंने सूरतुल शम्स, सूरतुल फज्र, सूरतुल गाशिया, सूरतुल तारिक, सूरतुल कियामा, ये सारी सूरतों को कहा कि म्यूजिक के सुर हैं। सुभान अल्लाह। और ये तो कौन थे? सैयद कुतुब। और दूसरे हैं सूरतुल आला में अल्लाह ताला को असानिया बनाने वाले कारीगर से मुतसिफ करते हैं, अल्लाह ताला उनकी कही हुई बातों से बहुत बुलंद और बरतर है। सैयद कुतुब ने उनकी किताबों में ये सारी बातें मौजूद हैं। इसी तरह अपनी किताब वही कुरान की जो तफसीर में कुल हुव अल्लाह अहद की तफसीर में कहते हैं ये वजूद की अहदियत एकताई है, लिहाजा उसकी हकीकत का सिवा न कोई हकीकत है न उसकी वजूद के सिवा कोई हकीकी वजूद है, उसके सिवा हर मौजूद अपना वजूद उसी हकीकी वजूद से हासिल करता है। देखा, इस पूरे पैराग्राफ को आप पढ़ें, ये सरासर वहदतुल वजूद है। वहदतुल वजूद का मतलब ये होगा कि हर चीज में खुदा है। सब किससे निकले हैं? वही तो बोलते हैं, हर चीज किससे निकली है? अल्लाह ताला से निकली है। सुभान अल्लाह। अल्लामा शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये सैयद कुतुब की तफसीर है, लोग बड़ी बरकत से इसे पढ़ते हैं और बड़ी इससे अगर आप कह लें तो लोग उछल जाएंगे आपकी बात सुनकर, लेकिन हकीकती है। हमारे बहुत सारे दोस्त हैं करीबी स्टेट में तो वो लोग पढ़ते थे हमारे साथ, अगर हम इसके ये लफ्ज बोलते तो हाँ ऐसे कैसे हो सकता है वो बलेबारी थे, वो बहुत खफा हो जाते थे, बाद में हो सकता है अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी हो। तो अल्लामा शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं, मैंने सैयद कुतुब की तफसीर वलाल कुरान में सूरह इखलास की तफसीर पढ़ी, उन्होंने उसमें बड़ी संगीन बात कही है। किसने कहा? शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमहुल्लाह ने।
जो अहल सुन्ना वल जमा के मनहज के खिलाफ है उसकी तफसीर से साबित होता है कि वो वहदतुल वजूद के कायल हैं। वहदतुल वजूद के कहने वाले अब तो नहीं हैं, लेकिन उसका फिक्रा रखने वाले अब भी मौजूद हैं और कियामत तक जब तक वो किताब पढ़ी जाएगी, तफसीर पढ़ी जाएगी, लोग इसी पर चलते रहेंगे। और मुहद्दिसे दौरान अल्लामा शेख अल्बानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, सैयद कुतुब ने सूफियों की बातें नकल की हैं और उससे उसके सिवा कुछ भी समझा जाना मुमकिन नहीं है कि वो वहदतुल वजूद के कायल हैं। शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह ने कहा और शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने भी यही बात कही। और ये बरातु उलमा उम्मा सफा नंबर 37 में इसकी वजाहत उन्होंने कर दी। इसी तरह शेख रहमतुल्लाह ने शेख रबी बिन हादी अल-मदखली हफिज़हुल्लाह की किताब अल-अवासिम मिम्मा फी कुतुबी सैयद कुतुब मिन अल-क़वासिम के मुकदमे में अपने हाथ से इबारत तहरीर फरमाई है। आपने सैयद कुतुब पर जो कुछ भी रद्द किया है वो हक और दुरुस्त है, उन्होंने जो गलत बोला था वो गलत, उससे इस्लाम की मामूली सकाफत के माने नॉलेज मालूमात रखने वाले मुसलमान कारी के सामने यह बात साफ हो जाती है कि सैयद कुतुब को उसूल फुरू समेत दीन इस्लाम की वाकिफियत नहीं थी, यानी 100% गहरा उनका इल्म हो सकता है, उन्होंने बड़ी बड़ी किताबें लिखी, लेकिन अकीदे की जो बुनियाद होती है उससे वो नावाकिफ थे। इसलिए आए बरादर गिरामी रबी, किसने जवाब दिया इसका? शेख रबी बिन हादी अल मदखली की किताब अल अवासिम मिम्मा फी सैयद कुतुब मिन अल क़वासिम, वो किताब उन्होंने लिखी तो उसके पर इन्होंने तालीख लिखा शेख ने कि आपने जो कुछ इसमें लिखा है लिखते हैं, इसलिए आए बरादर गिरामी रबी अल्लाह ताला आपको शख्स की जहालत और इस्लाम से इनहिराफ की ताल्लुक से वजाहत और निकाब कुशाई पर जजाए खैर अता फरमाएं। जो उन्होंने जवाब दिया था उस पर ये क्या करते हैं, अल्लाह ताला आपको जजाए खैर दे। ये बात अलमजल्लतुस सलफिया में शाये हुई है, जहां शाये हुई उसका हवाला इन्होंने दिया है। मोहम्मद कुतुब कहते हैं, यकीनन लोगों को नए सरे से इस्लाम की तरफ दावत देने की जरूरत नहीं है, ज्यादा जरूरत है इसलिए नहीं है कि इस मर्तबा लोग अपने मुंह से ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने से इनकार कर रहे हैं। वो जमाना था जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना, जब लोग जबान से कलिमा पढ़ने पीछे हटते थे इसलिए कि कलिमे के तकाजों को मुतालबात को समझते थे। आज लोग कलिमा पढ़ना चाहते हैं, जैसे लोग इस्लाम के अव्वलीन गुर्बत और अजनबियत के वक्त इस कलिमे के जबानी इकरार का इनकार करते थे। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून तमलिकुल अरब वल अजम, तो लोग कलिमा पढ़ने से पीछे हटे, जान का डर, माल का डर, गुर्बत, गांव से निकाल दिए जाएंगे, तकलीफें दी जाएंगी, अजियतें दी जाएंगी, ये डर था। बल्कि इसलिए कि आज आप किसी को कलिमा पढ़ने को कहें तो कलिमा पढ़ लेगा, बुनियादी तकाजों से वो नावाकिफ है, कलिमा तो पढ़ लेते हैं। इसलिए लोगों ने किताबें लिखी, कलिमा गो मुशरिक, क्या लिखा किताब, कलिमा गो मुशरिक, कलिमा कहने वाला मुशरिक। आप बोले अरे कलिमा कहने वाला मुशरिक कैसे हो सकता है? इसलिए हो सकता है कि वो इस कलिमे के तकाजे, उसके जो तकाजा किसको बोलते हैं, हाँ कंडीशन से वो क्या है, नावाकिफ है, मालूम नहीं। अल्लाह की शरीयत को हाकिम बनाना, यानी अब अल्लाह ताला की शरीयत मेरी जिंदगी में जज करेगी, अच्छा मुझसे वो इनकार है, सारी बातें मानते हैं, वो भी कलिमा पढ़ते हैं, तो कहते हैं मैं कहता हूं ये लोगों की बहुत बड़ी तादाद को बिलजुमला काफिर करार देना है, वरना ये हुक्म कैसे लगा रहे हैं कि सबने अल्लाह के हुक्म और फैसले का इनकार किया है
और कैसे सुबह इस्लाम से कबल की जाहिलियत से तशबी दे रहे हैं जिसमें न कोई तफसील है न लोगों का कोई इस्तिथना है, जो अल्लाह की शरीयत को हाकिम व फैसल बनाए हुए हैं अल्लाह ताला। देखिए ये किसकी बात थी, ये बात किसकी थी, मोहम्मद कुतुब ने यहां ये कहा। मोहम्मद कुतुब कहते हैं कि यकीनन लोगों को नए सिरे से इस्लाम की दावत देने की जरूरत है, यह कुतुब की बात है। तो इसलिए नहीं कि लोग अपने मुंह से ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने से इनकार कर रहे हैं, पहले जमाना इनकार करते थे, आज के जमाने में लोग जानते हैं लेकिन उसके वो जैसे कहते हैं, बल्कि इसलिए कि इस मरतबा लोग उसके बुनियादी तकादे यानी अल्लाह की शरीयत को हाकिम बनाने से इनकार है। एक ही बात उन्होंने कही, क्या अल्लाह की शरीयत को हाकिम बनाने से, इसका क्या मतलब है, क्या बताना चाहते हैं, इसकी कोई वजाहत उन्होंने नहीं की। इसलिए साहबी किताब ने लिखा है कि मैं कहता हूं कि सैयद कुतुब की जो इबारत है किसमें लिखा उन्होंने, वाकियातुन वाकानल मुआसिर, ये जो उसमें मौजूदा सूरत हाल किताब जैसे है उसमें उन्होंने इबारत लिखी, तो उसका जवाब उन्होंने दिया कि इस तरह की इबारत जो मुजमल इबारत है इससे बहुत सारे लोगों को काफिर करार दिया जाता है, ये बात गलत है, सब पर हुक्म नहीं लगा सकते हैं, और कैसे सब को इस्लाम से पहले की जाहिलियत से तशबीह दे रहे हैं जिसमें ना कोई तफसील है ना उन लोगों को कोई इस्तिस्ना है जो अल्लाह की शरीयत को हाकिम व फैसल बनाए हुए हैं और अल्लाह ताला की किताब के सिवा उनका कोई दस्तूर है, यानी मुजमल बात उन्होंने कही। तो आगे चलकर कहते हैं इस किस्म की मुतलक बातें इस तरह के लिखने वालों की तरफ मुजमल माने विथाउट एक्सप्लेनेशन है? इस किस्म की मुतलक बातें मुतलक भी उसी मुतलक बोल तो किसी एक के साथ खास नहीं करे, मुतलक बोल दिए उसमें कौन क्या हुआ किस पर बात लगी बोल नहीं सकते, सब काफिर हो गए अलैहिस्सलाम बिल्लाह, ऐसा तो नहीं बोल सकते हम। तो इस तरह जो लिखने वाले बकसरत लिखते हैं को तो कहते हैं, एक लंबी बात उन्होंने कही कि और हैरत तो ये है कि ये या उनमें से बाज लोग इस किस्म की बात कहते हुए इसी इस्लामी मुल्क ममलकत सऊदी अरब में रह रहे होते हैं। आज ऐसा है किसी को भी एतराज करना तो पहले किस पे एतराज करेगा, सऊदी अरब पर, वो सस्ता उसको आसान मिल जाता वहां के उलमा पर वाइस पर। अब यहां इंडिया में किसी आलिम को बोलो उनके मुरीदा क्या करते हैं, फौरन वाइस में से डाल डालेंगे, तो वहां आप पर, लेकिन वहां के उलमा पर आप जो चाहे बोल दें, अरे वो लोग कहां हैं, आप कहां हैं, आप पढ़े ये बात पढ़ने वालों के लिए खतरनाक तलबीस की बाइस होती है। अब पढ़ने वाला इसी इबारत में पढ़ेगा तो ये हो जाएगा, तो मामूली पढ़ने वाला ये समझता है इस वक्त दुनिया में ला इलाह इल्लल्लाह कहने वाली उसके तकाजों पर अमल करने वाली और अल्लाह की शरीयत को हाकिम बनाने वाली कोई इस्लामी हुकूमत मौजूद ही नहीं। अगर कोई ऐसा लिखेगा तो क्या समझेंगे, कोई इस्लामिक कंट्री है ही नहीं, कितने हैं 52 या हाँ, ये हो सकता है कमोबेश, हम नहीं कहते 100% सारे इस्लाम में, कमोबेश हो सकता है लेकिन मोर बेटर यानी अच्छा है नहीं, वहां मस्जिदें हैं लोग ये करते हैं, अच्छा उसके तकाज़ों पर अमल करने वाली और उसकी शरीयत को हाकिम बनाने वाली कोई इस्लामी हुकूमत मौजूद ही नहीं है और न रूए जमीन पर तौहीद परस्त अफराद या जमातें ही मौजूद हैं। अगर ऐसा लिखेंगे तो ये समझेंगे कि कोई तौहीद परस्त आदमी मौजूद नहीं। तो बहुत बड़ी लंबी बात उन्होंने कही है, आखिर में कहते हैं कि दावत से निस्बत रखने वाला ये शख्स कहता है, किसके ताल्लुक से उन्होंने कहा, उनकी इबारत को उन्होंने नकल किया, नकल के कहते हैं आलानिया गुनाह, ये भी इंसान ये भी कि इंसान अपने साथियों के सामने अपने गुनाहों पर फख्र करे,
मुजाहरत जिसे कहते हैं, एक आदमी गुनाह करता है, तौबा करता है, अल्लाह उसकी गुनाह को माफ कर देता है। एक आदमी गुनाह करके फ्रेंड्स के सामने फखर करता, पहले ऐसा होता था, एक आदमी दो बार अंदर बैठ को आया तो कंटिन्यूस एक टिकट पर दो पिक्चर देख पाया बोलता था, उन्हें फखर भी करता था। पहले लोग जाते थे तो फखर करते थे, वो गुनाह है, उस पर फखर नहीं होना चाहिए। कोई शराबी है, शराब पीता पिलाता है तो फखर करता है, अलैहि बिल्ला, तो और गुनाहों की फहरिस्त बयान करने लगे, अरे हम क्या क्या करते थे, किस किस को सताते थे, कोई किसी का कर्ज दबोच लेता है फखर करता है, इसको टोपी पहनाया, उसको टोपी पहनाया, ऐसे लोग फखर करने वाले हैं। तो ऐसे शख्स की बख्शिश नहीं होगी, हाँ ऐसे शख्स की बख्शिश नहीं होगी इल्ला ये कि वो तौबा करे, अल्लाह ताला से तौबा करे, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर हुक्म लगाया है कि उसकी माफी नहीं होगी। चुनाचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कुल उम्मती मुआफन इल्ला मुजाहिरीन, सही बुखारी की हदीस है कि मेरी सारी उम्मत माफ कर दी जाएगी सिवाय अलानिया गुनाह करने वालों की, मेरी सारी उम्मत माफ कर दी जाएगी सिवाय किसके, अलानिया गुनाह करने वालों के, अलानिया माने ओपनली। तो ये इबारत किसकी है, ये इबारत उन्होंने लिखा, क्या इबारत लिखा, ये भी एक इंसान अपने साथियों के सामने उसके ही सवाल करते हैं, मैं पूछना चाहता हूं हदीस में उन्होंने क्या लिखा था, ये हदीस कोट करके कुल उम्मती मुआफिन इल्लल मुजाहिरीन, हदीस में है मेरी सारी उम्मत बख्श दी जाएगी सिवाय अलानिया ओपन गुनाह करने वालों के। तो इससे पहले लिखा कि ऐसे शख्स की बख्शिश नहीं होगी, तो उन्होंने कहा मैं पूछना चाहता हूं हदीस में कहा है कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश नहीं फरमाएगा, और अहले सुन्नह वल जमाह का अकीदा है कि अल्लाह तबारक व ताला कोई भी गुनाह करके मरता है तो वो अल्लाह ताला की मशीयत, कबायर बड़े बड़े गुनाह करने वाला किसकी मशीयत के ताबे है, अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला चाहे तो उसे माफ करे, अल्लाह ताला चाहे तो उसे सजा दे। जो कोई गुनाह करता हुआ मरेगा चाहे अलानिया भी हो, अल्लाह ताला उसकी मगफिरत नहीं फरमाएगा सिवाय तौबा के। अगर आदमी तौबा कर लेता है, शिर्क भी क्या है, तौबा करता है तो अल्लाह ताला माफ करेगा। क्या वो शख्स अल्लाह ताला की मशीयत के तले नहीं है कि अल्लाह चाहे तो माफ कर दे, अल्लाह चाहे तो आजाब दे। अलानिया गुनाह करने वाला भी अगर तौबा कर लेता है तो वो अल्लाह ताला की मशीयत के ताबे है, सिवाय इसके कि ये खवारिज और मुतजिला का अकीदा है। तो खवारिज और मुतजिला वो कहते हैं कि कबायर गुनाह वालों को अल्लाह माफ नहीं करता, तो इस तरह की बात कहने वाले यही कहते हैं, और भी गुनाहों का इन्होंने जिक्र किया है। इंशाअल्लाह फिर हम लोग इसको पीर के दर्स में इसको लेते हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अच्छे उलमा की सोहबत हमको अता फरमाए। अल्लाह बिदाती गुमराह मुलहिद जिंदीक लोगों से हमें बचाए रखे, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।